जब समय का समय है हम सभी को इस साल के अंतिम पड़ाव की तरफ लेकर जा रहा है। मैं अभिषेक अपने सब दर्शकों इच्छा एवं सौम्य के साथ आप सभी सम्मानित मेहमानों का स्वागत एवं अभिनंदन करता हूँ। In those days, the king of Judea named Herodus, who was a representative of Roman Empire, issued a decree that all natives of Judea had to go to their ancestors' place so that the census could take place. Joseph, the carpenter, who was living in Nazareth, prepared for an arduous journey to Bethlehem along with his wife Mary, who was about to give birth to a child. के सामने है यहूदिया प्रांत के शासक सम्राट हेरोदेस प्रथम, सम्राट डोरिस और उनके दरबारी। उन्हीं दिनों यहूदिया प्रांत के शासक हेरोदेस ने यह राज आज्ञा निकाली कि सभी यहूदी अपने अपने पुरखों की जगह को जाएं ताकि जनगणना की जा सके। उन्हीं लोगों में एक यूसुफ नाम का बढ़ई अपनी पत्नी मरियम के साथ बेथलेहम को प्रस्थान करता है ताकि जनगणना में शामिल हो सके। यूसुफ अपने पत्नी मरियम जो कि गर्भवती थी को लेकर नाजरेथ शहर से बेथलेहम को चल देता है।
यहाँ है यूसुफ या जोसफ, इनके साथ इनकी पत्नी मरियम या मैरी। यूसुफ जो कि नासरत नगर का निवासी है, उसे अपनी गर्भवती पत्नी के साथ अपने पुरखों के नगर बेतलहम जाने के लिए लंबी दूरी तय करनी ताकि वह जनगणना में शामिल हो सके। लगभग 80 मील की दूरी तय करके यूसुफ और मरियम अब बेतलहम की गलियों में ठहरने की जगह तलाश रहे हैं। The town of Bethlehem was overly crowded with outside people who had come to the town for census. Joseph and Mary could not find a proper place to stay over, and the time for the delivery came. As there was no place available to them, Joseph and Mary took a shelter in a cattle house. जनगणना के कारण बेथलहम लोगों से भरा हुआ था। कभी तिल भरने की भी जगह ना थी। यूसुफ और मरियम को गौशाला में रहने का स्थान मिला। उसी समय पूरब दिशा के कुछ देशों के विद्वानों ने एक अद्भुत कार्य को देखा जो कि एक राजा के जन्म को दिखा रहा था। Following the star, the three wise men, namely Gaspar from Seba, Africa, Malfire from Arabia, and Balthazar from Israel, arrived at the cattle house of Bethlehem to pay their respect to the newly born King of the Kings. Same night, three wise men from Orion arrived in Bethlehem. Because their knowledge of celestial body and appearance of a brightest star over the night sky of Bethlehem guided them towards a newborn child who was destined to lead the world of the suffering and the pain. These wise men also arrived following the bright star at the cattle house. उसी रात तीन ज्ञानी पुरुष अलग अलग देशों से एक विशेष तारे का पीछा करते हुए बेथलहम पहुंचे। यह तारा बेथलहम की एक गौशाला पर केंद्रित था। यह तारा दिखा रहा था कि एक ऐसा व्यक्ति जन्म ले चुका है जो विश्व के लोगों को उनकी अनेक मुसीबतों और तकलीफों से छुटकारा दिलवाएगा। उसी समय बेथलहम के बाहरी मैदानी इलाकों में Besides them, there were many shepherds in the area who used to take their cattle to the surrounding meadows. And that night, when they were watching over their flocks, a bright star shone around them. And an angel told them about the newborn child who was placed in a manger in that cattle house, as there was no other place for that child. इस इलाके में कई ऐसे गढ़िये थे जो अपने अपने जानवरों को चराने के लिए अलग अलग चारागाहों में जाकर रहते थे। उसी रात एक स्वर्गदूतों का झुंड उनके पास आता है और यह बताता है कि एक मुक्तिदाता का जन्म हो चुका है जो कि बेथलहम की एक गौशाला में है। यह बच्चा यीशु क्रिस्त था। This is the story of
कहानी जीसस क्राइस्ट के जन्म की है। हम इस दिन को क्रिसमस डे की तरह मनाते हैं। यह कहानी कभी पूरी ना होगी बिना कैरल्स के। कैरल्स माने क्रिसमस के गाने। Then we have the story of Santa Claus added to this story. Christ was a gift to the human race. Therefore, Christmas is the celebration of sharing the gifts of God. Santa Claus is the carrier of distribution of gifts. Here, we have a Santa in our midst distributing the goodies of Christmas. Christmas ki kahani aur carol singing se judi hai Santa Claus ki kahani. Santa हम तक हमारे क्रिसमस के गिफ्ट पहुंचाते हैं। Feliz Navidad. Feliz Navidad.
अंततः हम अपनी डायरेक्शन टीम के सदस्य रहमान, संकल्प, अभय, भानु, कमल, स्वाति, प्रतीक्षा एवं प्रखर तथा अपनी प्रोडक्शन टीम के सदस्यों विनीत, प्रतीक, किसलय, अखिलेश, अनिमे, श्रेया एवं विद्युत के साथ आप सभी को क्रिसमस की हार्दिक बधाई देते हैं। Thank you very much. We wish you all a Merry Christmas and a Happy New Year.